खांसी निदान। धन्वंतरी जी ने कहा, खांसी रोग यथाशीघ्र प्राणी पर अपना कुप्रभाव दिखाता है, इसलिए उसी रोग को अब कहा जाएगा। खांसी वातज, पित्तज, कफज, क्षतज तथा धातु क्षयज होने से 5 प्रकार की मानी गई है। यदि इन पांचों के विनाश की उपेक्षा कर दी जाती है तो ये क्षय को उत्पन्न कर देती है। यह उत्तरोत्तर बलवान हो जाती है। इसका भावी रूप इस प्रकार होता है। कास रोग होने पर कंठ में खुजलाहट और अरुचि होती है। कान, मुख तथा कंठ में शुष्कता आ जाती है। शरीर में वायु प्रायः अधोगामी होता है। इस रोग में ऊर्ध्वगामी होकर वक्ष स्थल में जा पहुंचता है। वहां अभिघात करते हुए वायु कंठ में रोग की सृष्टि करता हुआ मस्तिष्क तथा रक्तवाही आदि शरीर के 13 स्तोत्रों में जाता है। तदनंतर सभी अंग प्रत्यंगों में प्रविष्ट होकर आक्षेप एवं उनको कष्ट पहुंचाता है। इसका प्रकोप होते ही नेत्रों में उत्क्षेप करता हुआ और पीठ तथा हृदय एवं पार्श्वों में पीड़ा उत्पन्न करता हुआ मुख से निकलता है। बोलने में भी रोगी को कष्ट होता है। फूटे हुए कांसे की ध्वनि के समान मुख से वाणी निकलती है। हृदय के पार्श्व भाग तथा शिरोभाग में पीड़ा उठती है। मोह और क्षोभ होता है एवं स्वर भंग हो जाता है। यह रोगी को अत्यंत तेज पीड़ा के साथ सूखी खांसी खांसने के लिए विवश कर देता है। रोगी को रोमांच हो जाता है। खांसने पर बड़ी ही कठिनता से अंदर से सूखा हुआ कफ बाहर निकलता है, जिससे खांसी कुछ कम हो जाती है। पित्तजन्य कास होने से नेत्र पीले पड़ जाते हैं। मुख में तीतापन रहता है। ज्वर और भ्रम होता है। रोगी पित्त तथा रक्त संश्रित वमन करता है। उसे प्यास लगती है। कंठ से निकलने वाली ध्वनि टूटी रहती है। उसको सब ओर धुआं ही धुआं दिखाई देता है और धूमायुक्त एवं खट्टी डकार आती हैं तथा उसमें एक प्रकार का मद छाया रहता है। जब रोगी को खांसी का वेग आता है तो उसे खांसी के बीच आंखों के सामने चमकता हुआ छोटा छोटा प्रकाश पुंज दिखाई देता है। कफजन्य कास रोग होने पर वक्ष स्थल में सामान्य वेदना होती है। सिर में भारीपन तथा हृदय में जकड़न आ जाती है। कंठ में किसी द्रव्य पदार्थ के लेप का अनुभव होता है। एक प्रकार का मद जैसा शरीर पर छाया रहता है तथा पीनस, वमन, अरुचि, रोमांच और घने स्निग्ध कफ की प्रवृत्ति होती है। युद्ध आदि अत्यंत साहसिक विभिन्न कर्मों को करने वाले लोगों द्वारा जब शक्ति से अधिक कर्म किया जाता है तो उससे वक्ष स्थल में क्षत हो जाता है। पित्त से अनगमित होकर वायु बलवान हो जाता है। तदनंतर उसके कारण रोगी को खांसी आने लगती है, जिसके द्वारा मुख से रक्त संश्रित कफ अधिक निकलता है। प्रायः यह कफ पीला, पिंगल, शुष्क, ग्रथित अर्थात लोथड़े की भांति और अत्यंत दूषित होता है। इस रोग में रोगी रुग्ण कंठ से कफ रूपी मल को बाहर निकालता है। वायु दोष के कारण हृदय फटा सा प्रतीत होता है और शरीर में सुइयों के चुभने जैसे कष्ट की अनुभूति होती है तथा कष्टकारी शूल के आघात से मर्म स्थल में पीड़ा होती है। रोगी के पर्व में दर्द होता है और ज्वर भी रहता है। उसकी सांस फूलती है, प्यास बढ़ जाती है। उसकी वाणी में स्वर भंग होने लगता है तथा शरीर में कंपन रहता है। रोगी इस रोग में कबूतर के समान कराहने लगता है। उसके पार्श्व भाग में शूल उठने लगता है। कफ आदि विकारों के कारण उसको वमन होता है। उसकी शक्ति क्षीण होने लगती है और शरीर का वर्ण कांतिहीन हो जाता है। राजयक्षमा रोग होने से
रोगी का शरीर क्षीण होने लगता है, उसके पेशाब में रक्त आता है, सांस फूलने से पीठ और कमर में पीड़ा होती है। जिनको शास्त्र में आयु कहा गया है, वे आयु रूपी धातुएं शरीर में प्रकुपित होकर दौड़ने लगती हैं। यक्षमा से पीड़ित रोगी घर को खांसी और खंखार से भर देता है। वह खंखार पीव के समान दुर्गंध युक्त तथा हरे और लाल रंग का होता है। ऐसे रोगी को सोने में विशेष कष्ट होता है, अर्थात सुप्तावस्था में भी रोगी को कष्ट होता रहता है। यह रोग रोगी के हृदय को गिरते हुए के समान कष्ट देता है। अचानक रोगी में उष्ण और शीतल भोजन एवं पेय पदार्थ ग्रहण करने की इच्छा होने लगती है। वह बहुत खाता है, उसका बल क्षीण होने लगता है, मुख पर स्निग्धता बनी रहती है, उसके नेत्र भी शोभा संपन्न रहते हैं। किंतु रोग के बलवान होने के बाद सभी विनाशकारी राज यक्षमा के लक्षण रोगी के शरीर में जन्म लेते हैं। क्षयजन्य कास का रूप ऐसा ही है। इस रोग से क्षीण हुए शरीर वाले रोगियों की मृत्यु निश्चित ही हो जाती है, अथवा रोगियों के बलवान होने पर यह रोग याप्य साध्य रहता है। क्षतजन्य कास रोग भी उसी प्रकार का होता है। कास जब रोगी पर अपना प्रथम कुप्रभाव दिखाना प्रारंभ करे, उसी काल में इसकी चिकित्सा अपेक्षित है। रोगी में उपचार का सामर्थ्य होने पर यह रोग साध्य भी है, अतः रोगी को यथा सामर्थ्य इस रोग का उपशमन अवश्य करना चाहिए। किंतु उपचार प्रारंभ करने के पूर्व उसके वात आदि सभी प्रकारों पर विचार करके ही पृथक पृथक रूप से प्रयोज्य औषधि तथा पथ्य अपथ्य आहार ग्रहण करना हितकर होता है। वृद्ध प्राणी के शरीर में जो मिश्रित भाव से वातज आदि कास रोग होते हैं, वह याप्य है। उनकी उपेक्षा करने से खांसी, श्वास क्षय, वमन तथा स्वर भंगार आदिक प्रतिशय का प्रकोप होता है। इसकी उपेक्षा करने से कास रोग असाध्य हो जाता है, इसलिए शीघ्र ही इसका उपचार कर लेना चाहिए।